अस्सलाम वालेकुम। आजकल बदलते मौसम में नज़ला ज़ुकाम, गला ख़राब और खांसी बहुत ज़्यादा हो रही है। आपके साथ एक चाय की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इसको डेली रूटीन में यूज़ करें और फ़ायदा उठाएं। एक पतीली में पौना कप मैंने पानी का ऐड किया, उसमें थोड़ी सी अदरक, एक लौंग और छोटा सा पीस दालचीनी का, 1 टीस्पून चाय पत्ती, 1 टीस्पून शक्कर। अगर शक्कर नहीं है तो गुड़ का छोटा सा पीस ऐड कर सकते हैं। 1-2 मिनट के लिए इस कहवे को पकाना है। फिर दूध ऐड किया, इसको भी बॉयल आने देना है। बस जी, बहुत ही फ़ायदेमंद चाय तैयार है। इसको डेली यूज़ करें आप लोग और फ़ायदा उठाएं। फैमिली के साथ एंजॉय करें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।